अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सवाल ये किया गया है कि नमाज में खांसी इतनी देर आई कि इतनी देर में 5-6 बार सुबहान अल्लाह कहा जा सकता है। अगर खांसी में आवाज़ के साथ अल्फाज की मुशाहबत पाई गई तो नमाज तोड़कर दोबारा नमाज पढ़े। अगर सिर्फ खांसना है और मजबूरन खांसना है, गला साफ करने के लिए या कसदन खांसना नहीं है, तो नमाज जारी रख सकता है, लेकिन बेहतर यही है कि वो नमाज दोबारा शुरू करे। इतनी देर खांसने से ज़रूर अल्फाज पैदा होंगे जो कि मुफसिद नमाज हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।